आती रहेंगी बहारें, जाती रहेंगी बहारें। दिल की नजर से दुनिया को देखो, दुनिया सदा ही हंसी है। हो हो आती रहेंगी बहारें। हंस हंस के सब दर्द भुला दे, हर गम को खुशियों की दुआ दे। गीत वफा के प्यार की सरगम, बन के रहेंगे दिलों में सदा हम। है मुझे यकीन जीना है यही, इसी को कहे जिंदगी। हो आती रहेंगी बहारें, जाती रहेंगी बहारें। हे आती रहेंगी बहारें, जाती रहेंगी बहारें। कि हमारा प्यार अमर रहेगा, चाहे अमर रहे ना रहे। मुझे इस रिश्ते में एडजस्ट होने के लिए थोड़ा सा वक्त चाहिए। कि आज होली का ऐसा रंग दिखा कि इस खानदान को उसका वंश चलाने वाला मिल जाए। मुझे कल नहीं लगाना। अंजू, मैं पूछता हूं, तुमने ऐसा क्यों किया? ये मैरिज कॉन्ट्रैक्ट, तुमने ये बात कैसे मान ली? हेलो। हेलो सर, अमर बोल रहा हूँ। हाँ अमर बोलो। सर वो बैंगलोर से कॉल आया था, कहा है कि मुझे कीमोथेरेपी के लिए वापस जाना होगा। तो उसमें प्रॉब्लम ही क्या है, चले जाओ। सर मैं जाने के पहले अपने पुराने टेस्ट की रिपोर्ट देखना चाहता हूँ, देखना चाहता हूँ कि मेरी हालत में कोई सुधार हुआ है कि नहीं। कहीं ऐसा ना हो कि मैं इस बार बैंगलोर जाकर वापस ही ना आ पाऊं। अमर तुम एक बार आके मुझसे मिलो। जी सर, बाय। क्या तुम कहीं बाहर जा रहे हो? हाँ, डॉक्टर सानी से मिलने। क्या बात है, आजकल तुम कुछ ज्यादा ही खूबसूरत लग रही हो। बैंगलोर कब जाना है? तो तुमने सब कुछ सुन लिया? रश्मि, इस बार जाने को मन नहीं कर रहा। पता नहीं क्यों ऐसे लग रहा है कि इस बार बैंगलोर जाकर शायद वापस ही ना आ पाऊं। भैया मत कहो, ऐसा कुछ नहीं होगा। अरे अमर, तुझे हॉस्पिटल नहीं जाना क्या? हाँ माँ, जाना तो है। और तू यहां क्या कर रही है? जब देखो अमर के कमरे में चली आती है, चल जा यहां से। और तू क्यों खड़ा है? हॉस्पिटल जाना है ना, तो जा। जा रहा हूं। बेटा, मैंने तुझे बहुत अपमानित किया है, तुझे बहुत ताने मारे हैं। पहले मैंने ये सब इसलिए किया क्योंकि मैं तुझे गलत समझती थी, लेकिन जब सच्चाई का पता चला तब भी मैं तुझे प्यार नहीं दे पाई। मैंने क्या क्या नहीं कहा तुझे, अपनी बहू को सदा सुहागिन रहो का आशीर्वाद भी नहीं दे पाई। लेकिन बेटा, तो बहुत नहीं, अमर को पता चलता है तो चल जाए, लेकिन मैं तेरे साथ और अन्याय नहीं कर सकती बेटा। ये क्या माँ? मेरी खुशी के खाते सब कुछ जानते हुए भी तुम अनजान बनती रही, अंदर ही अंदर रोती रही,
जैसे कुछ हुआ ही ना हो। माँ कहते हैं कि इंसान अपने माँ बाप का कर्ज जिंदगी भर नहीं उतार पाता। आज से मैं अगले हजार जन्मों के लिए तुम्हारा कर्जदार बन गया और इस कर्ज को मैं कभी नहीं उतार पाऊंगा। मधु मेरी दोस्त, तुम अपने आप को मेरी दोस्त कहती हो, अच्छी दोस्ती निभाई तुमने, अच्छा नाटक किया सिर्फ मेरी खुशी के लिए। मां मैं तो उसी दिन जान गया था जब तुमने रोते हुए मेरे हाथ पर तावीज बांधी थी और कहा कि ये मेरी लंबी उम्र के लिए। तुम्हें क्या लगता है तुम्हारी हंसी के पीछे छुपे आंसू को मैं नहीं देख पा रहा था? मैं तुम्हारा बेटा हूं मां, फिर भी तुमने मेरी खुशी के लिए से वादा किया था कि आप ये बात किसी को नहीं बताएंगे। मुझे इस बात की शिकायत नहीं कि आपने अपना वादा तोड़ दिया, क्योंकि आपने जो किया वो कोई भी बाप अपने बेटे के लिए नहीं कर सकता। आप प्लीज रोइए मत, अगर आप टूट जाएंगे तो कैसे चलेगा? मैं तो अपनी कोई जिम्मेदारी पूरी नहीं कर पाया, इसलिए अब उन जिम्मेदारियों को भी आप ही को पूरा करना। यू आर ग्रेट पापा, यू आर ग्रेट। भगवान, आज तक मैंने तेरी पूजा पाठ की, उसका क्या फल मिला मुझे? इतने व्रत उपवास किए, क्या मिला मुझे? लेकिन आज के बाद मेरा विश्वास उठ गया है, मेरी आस्था खत्म हो चुकी है। सुना है जो पूजा पाठ करते हैं उसकी झोली तो भर देता है, लेकिन मेरे साथ तो तूने उल्टा ही किया। मेरी झोली में जो कुछ भी था वो सब तूने छीन लिया। पता ऐसा क्यों किया तूने? क्यों किया? फिर मैं तुझे क्यों पूछूं? ये क्या, तुमने दिया भी नहीं जलाया? क्यों जलाऊं दिया? क्यों करूं इसकी पूजा जो मेरी प्रार्थना नहीं सुनता? अरे जो देने के बजाय छीन लेता हो वो दाता कैसे हो सकता है? मां ऐसी कौन सी चीज छीनी तुमसे भगवान ने? उसने मुझसे मेरा भगवान कभी छीनता थोड़ी है मां, वो तो देने वाला है। और ये बात तो तुम भी जानती हो मां, जो इस दुनिया में आता है
उसे वापस जाना ही है, आज नहीं तो कल। तो फिर जिसे जाना है उसे छीन क्यों नहीं लेता? मां यही विधि का विधान है, इसे स्वीकार तो करना ही पड़ेगा। इस जीवन का मतलब क्या है, दर्द जिगर है कोई सजा है। इस जीवन का मतलब क्या है, दर्द जिगर है कोई सजा है। क्यों हमें मिली ऐसी जिंदगी हर पल की बेबसी हो, आती रहेगी बहारें, जाती रहेगी बहारें। रश्मि क्या हुआ, क्या कहा डॉक्टर ने? बताना क्या कहा डॉक्टर ने? मम्मी अब हमारा सपना सच होने जा रहा है, आप दादी बनने वाली। क्या बात है मम्मी जी? बेटा भगवान हर खुशी के साथ हम क्यों जोड़ देता है, मेरी भी समझ में नहीं आ रहा कि मैं अमर को जाकर ये बात कैसे समझाऊं। नहीं बेटा, अब हमें अमर से कोई बात नहीं छुपानी चाहिए। अमर, मैं डॉक्टर के पास गई थी। डॉक्टर के पास? तुम्हारी तबीयत तो ठीक है, क्या हुआ तुम्हें? अभी कुछ हुआ नहीं, होने में बहुत दिन बाकी है। रश्मि क्या कह रही हो तुम, किस पे बहुत दिन बाकी है? अम्मा तुम्हारे तुम्हारे पापा बनने में। क्या? ऐसा क्यों कर रहे हो तुम? एक पल खुशी देते हो तो दूसरे को उसे छीन लेते हो, क्यों करते हो तुम मेरे साथ ऐसा मजाक? और मुझे तो तुमने दिया कब है, और मुझसे छीना ज्यादा है, लेकिन मैंने तो कभी तुमसे शिकायत नहीं की। इसे तुम्हारी मर्जी समझकर खुशी खुशी जाता रहा, मुझ पर तो कभी तरस नहीं आया तुम्हें, तब तुम उस मासूम पर तो रहम खाया होता। क्या वो आंखें खोलते ही अपनी मां को विधवा के रूप में देखेगा? अरे कुछ तो सोचकर बैठा क्या था तुमने, कुछ तो सोचा था। चाहे जितने भी गमों के हो साए, दिल की क्षमा कभी बुझने न पाए। चाहे जितने भी गमों के हो साए, दिल की क्षमा कभी बुझने न पाए। लेके चले हम आशा के दिए, आंखों में लिए रोशनी हो, आती रहेंगी बहारें।
तुम्हें क्या लगता है, तुम जीत गए? तुम्हें क्या लगता है कि तुम मुझे अपने बेटे से मिलने से रोक पाओगे? कभी नहीं। जिसे देख रहे हो ये तुम्हारा पापा है, जो तुम्हें कभी अपना प्यार नहीं दे पाएगा। बस ये कुछ बातें हैं जो जाने से पहले तुम्हें कहकर जाना चाहता हूं, जो हमेशा तुम्हारे पास रहेगी। बेटे, मैं जानता हूं कि तुम्हें सब लोग यही कहते होंगे कि तुम बिल्कुल अपने बाप की तरह दिखते हो। लोग तुम्हें तुम्हें मेरी झलक देखते होंगे। मैं तो तुम्हारे साथ नहीं हो पाऊंगा, लेकिन तुम्हारी मां तुम्हारे साथ रहेगी। बेटे, शमी बहुत ही अच्छी इंसान है और ये मेरी खुशकिस्मती है कि मुझे ऐसी पत्नी मिली। बेटे, तुम्हारी मां ने जो मेरे लिए किया है वो कोई भी औरत नहीं कर सकती। मैं तो तुम्हारे लिए कुछ ज्यादा नहीं कर पाया, लेकिन तुमसे यही उम्मीद रखता हूं कि तुम हमेशा अपनी मां को खुश रखोगे, उसे कभी किसी चीज की कमी नहीं होने देना। अपने पापा की बात मानोगे ना? फिर जो मैंने तो सपने देखे थे कि तुझे अपने हाथों में खिलाऊंगा, लेकिन इस बात का अफसोस रहेगा कि मैं तुम्हें कभी नहीं देख पाऊं। सॉरी बेटे। I'm sorry बेटा, we couldn't meet, लेकिन इस बात की खुशी भी है कि तुम मुझे देख पाओगे। इन तस्वीरों में ही सही। Daddy.
देखो दुनिया सदा ही हंसी है।